अब आईने के आगे नहीं जाता हूँ, उसका नाम सुनके ही सवर जाता हूँ, वो शायद इसलिए खुश होती है मुझे नीन में देखतर, मैं ऐसे सोता हूँ जैसे मर जाता हूँ एक शिरगी मैं पागल लगता हूँ, पर लगना नहीं चाहता, मैं पागल लगता हूँ, पर लगना नहीं चाहता, किसी गैर के गले मैं लगना नहीं चाहता, किसी गैर के गले मैं लगना नहीं चाहता, वो बेवफा है तब भी उसी से महबबत करूगा, किसी एरी-गैरी के पूर्प वो अगर वो मेरी मुहबबत थी तो आज किसी और की नहीं होती इतना बरबाद हुँ मैं कि अब किसी को मेरी जरूरत नहीं होती इतना बरबाद हूँ मैं कि अब किसी को मेरी जरूरत नहीं होती शायद खुशियों से भी नफरत हो गई है मुझे अब किसी और को खुश देखका मुझे खुशी नहीं होती कोई नहीं है मेरे साथ यहाँ आज फिर तनहा ही रोलूगा कोई नहीं है मेरे साथ यहाँ आज फिर तन्हा ही रोलूँगा तू बेवफा है सब को बता दिया लेकिन तेरे राज नहीं खोलूँगा तू बेवफा है सब को बता दिया लेकिन तेरे राज नहीं खोलूँगा और अब मुझसे ना पूछे कोई कि तेरा दिन कैसा था प्रशाद कम पड़ेगी थोड़ा गुस्से में था उस वक्त लिखा था कि जो लोग मेरे बारे में नहीं जानते उन्हें अपने बारे में बता दूगा मैं अगर चाहूं तो तुझे दुनिया से मिटा दूगा अभी जर्दन जुका कर बात कर रहा हूं अगर मैंने अपनी गर्दन उठा ली तो तेरी गर्दन हटा दूगा अब फिर से हम कुछ ऐसा करेंगे इस दफा इश्क और जुनून से करेंगे और किसी दिन तो मौत आनी ही है तेरे हातों मिली तो सुकून से मरेंगे एक शेरा कि शर्त लगी थी एक खुदा से मेरी हर बुरा दिन देख सकता हूँ मैं शर्त लगी थी एक खुदा से मेरी हर बुरा दिन देख सकता हूँ मैं आज उसकी शादी है इससे ज़्यादा बुरा क्या देख सकता हूँ मैं एक दफा जो गल्ती कर दो फिर वही गल्ती मत करना एक दफा जो गल्ती कर दो फिर वही गल्ती मत करना क्या कहा महबद हाँ ये तो गल्ती से भी मत करना ता उम्र तेरी फर्याद करू ऐसा मैं नहीं मानता ता उम्र तेरी फर्याद करू ऐसा मैं नहीं मानता कल जब मुझे पूछा किसी ने तेरे बारे में कह दिये इसे मैं नहीं जानता कह दियर सिसे मैं जलाने के बाद एक अदर पढ़ गई थी तेरी आवास के मुझे सुभा कौन उठाएगा तेरे चले जाने के बाद एक आदत पढ़ गई थी तेरी आवास की मुझे सुभा कौन उठाएगा तेरे चले जाने के बाद और खुशिया सुतूल चैन सब नराज है मुझसे किसी तरह दोस्त ला देते हैं शराब बिलाने के बाद